एक गांव में ताले की एक दुकान थी। वो दुकानदार रोज अनेकों ताले तोड़ता था और कई तालों की चाबियां भी बनाता था। एक दिन एक युवक ने ताले वाले से पूछा कि एक छोटी सी चाबी कितने भी बड़े और मजबूत ताले को भी कितनी आसानी से खोल देती है, जबकि हथौड़े से ताला तोड़ने में उससे कहीं ज्यादा मेहनत करनी पड़ती है। दुकानदार ने मुस्कुराकर बोला कि बेटे, हथौड़े से तुम ताले पर ऊपर प्रहार करते हो और उसे तोड़ने की कोशिश करते हो, लेकिन चाबी ताले के अंदर तक जाती है, उसके अंतर्मन को छूती है और बिना चोट किए स्पर्श करती है, जिसके बाद ताला आराम से खुल जाया करता है। इसी प्रकार आप चाहे कितने भी शक्तिशाली हो, ताकतवर हो, लेकिन जब तक आप लोगों के दिल में नहीं उतरेंगे, उनके अंतर्मन को नहीं छुएंगे, तब तक कोई आपकी इज्जत नहीं करेगा।